गीत हमारा आंतरिक मामला है, उसमें आप दखल मत। जम्मू कश्मीर में विदेशी राजनयिकों का ये तीसरा और यूरोपीय संघ में शामिल देशों के प्रतिनिधियों का ये दूसरा दौरा है। And I think you'd like to see it resolved, and if I can help, I would love to be a mediator. They actually went against the Indian Constitution. Illegally, they revoked Article 370, which gave Kashmir the special status. And government, the government is saying that everything is okay here, everything is normal. Saab Changasi. जब से मोदी सरकार ने कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया है, तब से ये मुद्दा सुर्खियों में है। आपको बता दें, 5 अगस्त 2019 को सरकार ने आर्टिकल 370 हटाने का फैसला लिया था। तब से अब तक कश्मीर का मुद्दा नेशनल और इंटरनेशनल बन चुका है। अक्सर हमारे मंत्री ये कहते दिखाई देते हैं कि कश्मीर हमारा अंदरूनी मामला है। कश्मीर समस्या के अंदर हम किसी और देश की दखल नहीं चाहते। किसी भी देश ने कश्मीर के बारे में बोलने का प्रयास किया, चाहे वो अमेरिका के राष्ट्रपति हो या कोई भी हो, मोदी जी ने स्पष्ट शब्दों में कहा, कश्मीर हमारा आंतरिक मामला है, उसमें आप दखल मत। I would also reiterate that it has been India's consistent position that all outstanding issues with Pakistan are discussed only bilaterally. I would further underline that any engagement with Pakistan would require an end to cross-border terrorism. The matter of reorganization of the erstwhile state of Jammu and Kashmir into the union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh is entirely an internal affair of India. We do not expect other countries, including China, to comment on the matters which are internal to India, just as India refrains from commenting on internal issues of other countries. The union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh are integral part of India. We expect other countries to respect India's sovereignty and territorial integrity. पर ये मामला अब अंदरूनी नहीं रहा। आपको बता दें, जम्मू कश्मीर के हालात, विशेषकर कश्मीर घाटी की मौजूदा स्थिति का जायजा लेने 12 फरवरी को राजधानी श्रीनगर पहुंचे यूरोपीय संघ के 25 सांसदों ने घाटी का दौरा किया। दौरे के पहले दिन डल झील की सैर की। श्रीनगर एयरपोर्ट पहुंचने पर सबसे पहले यूरोपियन संघ के सदस्य कड़ी सुरक्षा के बीच होटल गए, वहां चाय नाश्ता किया और फिर डल झील पहुंच गए। शिकारा में डल झील की सैर करते हुए यूरोपियन संघ के सदस्यों ने वादियों के बीच डल झील की खूबसूरती का पूरा आनंद उठाया। आपको बता दें, 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर आर्टिकल 370 हटाने के बाद जम्मू कश्मीर में विदेशी राजनयिकों का ये तीसरा और यूरोपीय संघ में शामिल देशों के प्रतिनिधियों का ये दूसरा दौरा है। सरकार विदेशी नेताओं को कश्मीर में बिना रोक के जाने दे रही है, पर भारत के नेताओं को जाने से रोक रही है। इसके अलावा अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप ने मोदी को कश्मीर मुद्दे पर मेडिएटर बनने पर भी जोर दिया था। And we talked about this subject, and he actually said, would you like to be a mediator or arbitrator? I said, where? He said, Kashmir. Because this has been going on for many, many years. I was surprised at how long it's been going on. Long. 70 years. I think they'd like to see it resolved, and I think you'd like to see it resolved. And if I can help, I would love to be a mediator. It shouldn't be, I mean, it's impossible to believe. Two incredible countries that are very, very smart with very smart leadership can't solve a problem like that. But if you would want me to mediate or arbitrate, I would be willing to do that. हाल ही में जब संयुक्त राष्ट्र महासभा हुई, जिसमें सभी देशों ने हिस्सा लिया, उसमें भी कश्मीर का मुद्दा पाकिस्तान द्वारा उठाया गया था। India went against 11 United Nations Security Council resolutions, which say that the people Kashmir is a disputed territory. And the people of Kashmir have the right of self-determination. They went against that. They went against Simla Accord, which is about bilateral, sorting out our differences through bilateral means, went against that. They actually went against the Indian Constitution. Illegally, they revoked Article 370, which gave Kashmir the special status. They got an extra 180,000 troops there. Total number of security forces in Kashmir now are 900,000, and they put 8 million people of Kashmir under curfew. What sort of a mindset
would lay siege to 8 million people with 900,000 troops. Women, children, sick people, locked in as animals. And it's arrogance that has blinded him from the fact that what is going to happen when the curfew is lifted. इसी सभा में ही मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाना गलत बताया था. Now, despite UN resolution on Jammu and Kashmir, the country has been invaded and occupied. There may be reasons for this action, but it is still wrong. The problem must be solved by peaceful means. India should work with Pakistan to resolve this problem. Ignoring the UN would lead to other forms of disregard for the United Nations and the rule of law. ये मुद्दा अब इंटरनेशनल हो गया है और अगर बात करें कश्मीर के अंदरूनी हालतों की तो बीजेपी के नेताओं द्वारा कहा जाता रहा है कि कश्मीर की हालात सामान्य है. सभापति महोदय, मैं पूरे सदन को बताना चाहता हूं कि कब पूरी स्थिति सामान्य होगी. पूरी स्थिति सामान्य हो चुकी है. सामान्य ही है स्थिति वहां. मैं आपको थोड़ी डिटेल बात इसलिए बताना चाहता हूं सभापति महोदय कि देश और दुनिया में इसके लिए कई प्रकार की भ्रांतियां, कोई गलत आशा नहीं होगा, मगर फैली हुई है. तो मैं इस सदन के माध्यम से देश की जनता के सामने ये पूरी कश्मीर की सामान्य स्थिति के बारे में बताना चाहता हूं. जहां तक लॉ एंड ऑर्डर का सवाल है, 5 अगस्त के बाद एक भी व्यक्ति की पुलिस फायरिंग से मौत नहीं होगी. एक भी व्यक्ति की मौत पुलिस फायरिंग से. इस सदन में सबने आशंका व्यक्त कर दी, रक्त की नदियां बह जाएगी, रक्तपात हो जाएगा, सैकड़ों लोग मारे जाएंगे. मुझे आनंद है कहते हुए माननीय, एक भी व्यक्ति की जान पुलिस की गोली से नहीं. एक इसका मतलब इतने छोटे से शहर के अंदर 7,91,000 लोग ओपीडी अटेंड करते हैं, तो कहीं पर भी स्वास्थ्य का कोई प्रॉब्लम नहीं है. और मैं आश्वस्त करना चाहता हूं सदन को कि कहीं पर भी अगर किसी भी सदस्य के पास सूचना है कि रिमोट एरिया में भी स्वास्थ्य की तकलीफ है, वो सीधा मुझे संपर्क कर सकते हैं. मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं 24 घंटे के अंदर ही सारी सेवा. मोदी जी ने भी अमेरिका में हाउडी मोदी प्रोग्राम में कहा था कि सब चंगा सी. जब आपने पूछा है हाउडी मोदी, तो मेरा तो मन कहता है उसका जवाब यही है, भारत में सब अच्छा है. सब चंगा सी. बदाज मजामा छे. प्रेसिडेंट ट्रंप और मेरे अमेरिकी मित्रों, मैंने इतना ही कहा है, एवरीथिंग इज फाइन. अगर कश्मीर हालात सामान्य है तो क्यों विपक्ष के नेताओं को कश्मीर जाने से रोका गया? जब राहुल गांधी कश्मीर के हालात का जायजा लेने जा रहे थे, उन्हें सुरक्षा कर्मियों ने एयरपोर्ट पर ही रोक दिया. द गवर्नमेंट इज इनवाइटेड मी. द गवर्नर सेड दैट आई एम इनवाइटेड. मुझे इनवाइट किया है तो अब मैं आया हूँ. फिर आप कह रहे हैं कि नहीं आ सकते हैं, तो दैट इज अ बिट. एंड गवर्नमेंट इज सेइंग दैट एवरीथिंग इज ओके हियर, एवरीथिंग इज नॉर्मल. सो इफ एवरीथिंग इज नॉर्मल, देन व्हाई आर वी नॉट अलाउड आउट? इट्स अ बिट सरप्राइजिंग. I mean, we are not going. We want to go to the any area which is peaceful. Talk to 5, 10, 15 people. That's all. We don't want to do anything more. And if it's 144, then I'm ready to go individually. I don't give a. Everybody will go individually. ऐसा ही कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद के साथ भी हुआ. उन्हें भी कश्मीर जाने नहीं दिया गया. हम किसी भी कानून को तोड़ने नहीं जा रहे. लेकिन कश्मीर, जम्मू कश्मीर, लद्दाख का मुद्दा बड़ा चिंताजनक मुद्दा है. 20 दिन होने वाले हैं और 20 दिन से कोई खबर नहीं. एक तरफ से सरकार बोलती है कि हालात सामान्य हैं और दूसरी तरफ से किसी को जाने नहीं देती. ये तो इतनी कंट्राडिक्शन मैंने कभी नहीं देखी.
या तो कहें कि सामान्य नहीं है, तो टेलीविजन पे, रेडियो पे, अखबार पे दिन में हर वक्त स्टेटमेंट आता है किसी न किसी सीनियर ऑफिसर्स का या लीडर्स का, जम्मू कश्मीर में हालात सामान्य हैं। अगर हालात सामान्य हैं तो फारूक अब्दुल्ला अपने घर में नजर बंद क्यों है? अगर हालात सामान्य है तो कश्मीर के नेताओं को घर में नजर बंद क्यों रखा हुआ है? आपको बता दें कि जम्मू और कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्रियों उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती को प्रतिबंधात्मक हिरासत में रखे जाने के लगभग 6 महीने बाद PSA एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। फारूक अब्दुल्ला के PSA के तहत बुक होने के 5 महीने बाद आया है। अगर कश्मीर के हालात सामान्य हैं, तो कश्मीर में इंटरनेट सेवा क्यों बंद थी? आपको बता दें कि जब से आर्टिकल 370 हटाया गया तब से कश्मीर में इंटरनेट की सुविधाएं बंद थी, पर कुछ दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद इंटरनेट सेवा शुरू की गई है। अब इस बात पर तो मोदी सरकार को ही जवाब देना होगा कि कश्मीर हमारा अंदरूनी मामला है कि नहीं, और कि कश्मीर के हालात असल में कैसे हैं। पंजाब टुडे रिपोर्ट। इफ यू लाइक आवर चैनल प्लीज सब्सक्राइब एंड टू गेट नोटिफिकेशंस अबाउट न्यूज़ प्लीज क्लिक द बेल आइकन।